ये देखो गाइस, ये जंगली लोग को एक फंटा का बाटल दिया गया है। इन लोग को पता नहीं है कि कैसे कोई खुलता भी है, कैसे खोला जाता है। ये पहली बार देखेंगे तो क्या करेंगे। देखो ये चाकू से पूरा मूड़ी उतार दिया बाटल का, वो काट दिया इसे। इन लोग को इतना तक नहीं पता। देखो उसका स्वाद ले रहे हैं, कितना अच्छा लग रहा है। देखो सब के सब पी रहे, कितना कैसा लग रहा है, कितना मस्त मजा आ रहा है इन लोगों को पीने में, ठंडा ठंडा। वाह, ये जंगल की लाइफ, क्या लाइफ।